बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ह्यूमन नेचर यूट्यूब चैनल। कायनात के वहदतो ला शरीक अल्लाह के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल अहले बैत तहार अलैहिस्सलाम पर अनलिमिटेड दरूद व सलाम भेजने के बाद हम चलते हैं आज के पहले सुनहरी अल्फाज। रहमतुल्लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया की आखिरत के मुकाबले में सिर्फ इतनी हैसियत है कि कोई शख्स समुंदर में उंगली डालकर निकाल ले, चनाचे देख ले कि इसकी उंगली को कितना पानी लगा है। नई आने वाली वीडियो तक इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अल्लाह अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।